ਐਸਨ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਯਾਰ ਬੇਟਾ ਕੰਮ ਪੈ ਗਿਆ ਤੇਰੇ ਨਾਲ। ਜੀ ਸਰ। ਇਹ ਸ਼ਬੀਰ ਟਾਊਨ ਦਾ ਪਤਾ ਹੀ ਹਾਂਜੀ ਹੈ? ਕਿਹੜਾ ਟਾਊਨ ਹੈ ਸਰ? ਸ਼ਬੀਰ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਪਤਾ ਹੀ? ਵਾਪਡਾ ਟਾਊਨ ਪਤਾ ਹੀ ਬੇਟਾ? ਹੈਲੋ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਯਾਰ ਬੇਟਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਪੈ ਗਿਆ ਜੀ ਯਾਰ। 4 ਮੰਜ਼ਿਲਾਂ ਕੋਠੀ ਹੈ ਮਤਲਬ ਹੈ, ਜੀ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਸਿਸਟੈਂਟ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਬੇਟਾ। ठीक है। ਤੇ बेटा अपना तारफ़ की है, नाम की है इसमें ग्रामी की है भाई ना? हेलो बेटा जी। एहसन जी एहसन। एहसन हाँ एहसन बेटा, गल करन दा मकसद है कि उन्हें 4 मंजिला उन्होंने कोठी है। ठीक है ठीक है, तो पिछली साइड ते उन्होंने कवरां ने, कब्रिस्तान जानते हो बेटा? हाँ जी हाँ कब्रिस्तान ने बेटा, तो वो ना मतलब है कि वो किसी बच्चे ने ना शरारत की या जो भी, चलो छड्डो इस गल नूं है। तो जी वो पैप उन्हें टैंकी बनाई है उत्ते, उतले बेसमेंट मतलब है ना, उत्ते बेसमेंट दे उत्ते 3 मंजिला ने, ते अच्छा जी लास्ट फ्लोर ते उन्हें ना मतलब टैंकी बनाई है। ठीक है ठीक है, तो तुसी विजिट करो, तुहानूं असीं प्रोजेक्ट देना है। ठीक है तो रेट शेट वो चलो हुण आके बेटा हो जाएगा। तो वो उतली साइड तो पैप आ रहे बेटा थल्ले हैं। जी सर। कब्रिस्तान दे विच उन्हें लाई सी टूटी, तो वो मतलब ना वो किन्ना लईदा है, वजू वजू कर लैंदा ही कोई मुर्दा उठ के हैं। अच्छा जी हाँ तो उन्हें किसी बच्चे ने शरारत की है, किसी मुर्दे ने खेड़दे कोई गुल्ली डंडा, तो किते ना टूटी बेटा टुट गई वो दिन है। अच्छा जी तो बड़ा ज़िया हो रहा है उसदा, तो मतलब है कि मुर्दे जिहड़े ने हैं जी उन्होंने बड़ी तंगी तकलीफी का सामना करना पै रहा बेटा जी। हेलो जी जी तो कवरां भी 4 बह गई ने, तो उसी जैक जुक वाले मंगा ले ने, तो करन डे ने, तो आंदे ने कि पहले ना इसकी टूटी बंद कराओ। हेलो तो यार मेरा नंबर किहने दिता तुहानूं? मैनू बेटा नंबर असी किदां नहीं लै सकदे ये दसो? मैं तो पूछ रहा वां। बेटा जी तुसी पहले भी इस घर दे विच काम करके गए हो, नंबर तुहाडा मेरे कोल सेव है। किन्ने नंबर कोठी है? 3 नंबर कोठी है? 415 G1 दे विच बेटा। 400 415 415। 415 चलो छड्डो इस गल नूं, हुण बेटा जी गल सुनो ना। जी ते टूटी एक लै आओ कोई वधिया जी, जिहड़ी अग्गों टुटे ना है, मुर्दियां नूं तंगी तकलीफी का सामना ना करना पे। हेलो जी जी ते आ जाओ फिर, तुहाडे खाने पीने का बंदोबस्त भी इन्हां कीता मुर्दियां ने, बिरयानी बनाई है, रायता प्लस सलाद ठीक है। आ जा फिर बेटा है। है ठीक है 415 नंबर कोठी है, तो बैक साइड ते कब्रिस्तान है, उधर आ जी तो मैनू रिंग मार लें। ठीक है ठीक है ठीक है चल ठीक। अल्लाह हाफिज़ बेटा। और ओके।